दुश्मनों के सामने भारतीय सैनिकों की ताकत बढ़ाने के लिए भारत सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। थल सेना की इन्फेंट्री यानी कि पैदल सेना के लिए राइफल और कार्बाइन लिए जाएंगे। रक्षा मंत्री की अध्यक्षता में हुई बैठक में 3,547 करोड़ की लागत से 72,400 राइफल और 93,895 कार्बाइन की मंजूरी दी गई। करीब 13 सालों पहले सेना ने ऐसे हथियारों के लिए अनुरोध किया था, जो अब जाकर पूरा हो रहा है। ये असॉल्ट राइफल और कार्बाइन नजदीक की लड़ाई में काफी कारगर होती हैं। इन हथियारों में रात में देखने की क्षमता भी होगी, जो पुराने AK-47 जैसे हथियारों में नहीं होती थी। सेना में करीब 5 लाख पैदल सैनिक हैं, जो लड़ाई में आगे मोर्चा संभालते हैं। सरहद पर तैनात जवानों के लिए सेना आधुनिक बुलेट प्रूफ जैकेट और हेलमेट भी लेने जा रही है। हाल ही में सेना प्रमुख जनरल बिपिन रावत ने अपनी सालाना प्रेस कॉन्फ्रेंस में 12 जनवरी को कहा था कि अभी हमारे पास जैकेट्स आते रहे हैं, लेकिन अभी जिस तरह आतंकवादी गोलियों का इस्तेमाल कर रहे हैं, हमारे जैकेट इसको रोक नहीं पा रहे हैं। आजकल एक स्टील कोर बुलेट्स को लेकर आ रहे हैं। 2019 के अंत तक हम बुलेट प्रूफ जैकेट्स की सारी जरूरतें पूरी कर लेंगे। हमारे पास बैलिस्टिक हेलमेट भी आ गए हैं। सेना की ये सारी कवायद अपनी पैदल सेना को मजबूत करने की है, क्योंकि किसी भी सेना की नींव पैदल सेना ही होती है। बिना इसे मजबूत किए हुए कोई भी लड़ाई जीती नहीं जा सकती है।